हेलो दोस्तों। आज सीखते हैं स्टार डेल्टा टाइमर की कॉन्टैक्टर के साथ वायरिंग कैसे करते हैं। ये मैंने ABB के 3 कॉन्टैक्टर यूज़ करे। ये टाइमर HD 800 HD। यहाँ पर इसका डायग्राम है। ये हमारा स्टार है, ये हमारा डेल्टा है। करता हूँ चालू। देखो मैंने ये कॉइल के साथ लगा रखा है। कॉन्टैक्टर जैसे ही ऑन होगा ऐसे ही ये भी ऑन होंगे। बल्ब 0 वाट के बल्ब लगाए मैंने। पहले MC में वायर सप्लाई आई, सीधी उठ के यहाँ से उठ के इसमें आई। चलो देखो, ये 5 सेकंड का मैंने टाइम भरा है इसमें। पाँच सेकंड का टाइम भरा रखा है। डेल्टा में आ गया। दोबारा बंद करके देखते हैं। ये देखो, ये स्टार में, ये डेल्टा में। अब अगर हम यहाँ पे स्टार्टर के नीचे मैंने स्टार्टर के नीचे OLR लगा देते हैं यहाँ पे, और रोड रिले, तो कनेक्शन वही रहेंगे, बस सिर्फ चेंज यह होगा। यहाँ से जो वायर आएगा MCB से डायरेक्ट 95 नंबर में आएगा OLR के में, 96 से निकल कर इसमें आएगा स्टॉप पुश बटन के 1 नंबर में, 2 नंबर से फिर वही कंडीशन हो जाएगी। OLR भी बिल्कुल सीधी है, कोई परेशानी वाली बात नहीं। OLR में सिस्टम कर दो। अब इसकी वायरिंग देख लेते हैं। मैंने डायग्राम बना कर रख रखा है वैसे, फिर भी आप मैं समझा देता हूँ। यहाँ देखो, ये मैंने 3 नंबर से, ये 3 नंबर से सीधा मैंने 14 नंबर में दिया है। 14 नंबर यहाँ पे मैंने लूप मारा है 13 नंबर से A1 में, और A1 को दिया है मैंने 4 नंबर से, और 4 नंबर से ही मैंने टाइमर को दिया है A1 में, टाइमर के A1 में। उसके बाद तुम देखो यहाँ पर ये 28 नंबर डेल्टा है, टाइमर का 28 नंबर होगा, यहाँ डेल्टा है में जाएगा। और 18 नंबर है तुम्हारा स्टार, 18 नंबर तुम्हारा स्टार है, और तुम्हारा 28 नंबर डेल्टा है। दोबारा देखो, ये देखो 5 सेकंड में ही चेंज हो जाएगा। ये हमेशा जलता ही रहेगा, ये बंद नहीं होगा। ये बंद जब होगा जब यहाँ से बंद होंगे। दूसरी कंडीशन में बंद जब होगा, जब ऑफ होगा ये, जब यहाँ पे वो हो जाएगा वाला। अगर बाई चांस मोटर हमारी लोड ज़्यादा ले लेती है इस कंडीशन में, इस कॉन्टैक्टर में, तो प्रॉब्लम आएगी। यहाँ पे OLR लगानी बहुत ही ज़रूरी होती है दोस्तों। OLR में 2 पॉइंट हम हमेशा यूज़ करेंगे। 95 पे डायरेक्ट MCB से, 96 से डायरेक्ट NC के 1 में। और NC बस जैसा वायरिंग हो रही है ऐसे ही हो चली जाएगी। मेरे पास अभी OLR नहीं है, अगर होगी तो मैं कोशिश करूँगा बनाने की, आपको समझाने की।
देखो मैं बंद कर रहा हूँ इसको। अब दिखाता हूँ आपको डायग्राम। डायग्राम देखो दोस्तों, डायग्राम में समझो कैसे होती है। ये हमारा 2 नंबर है, 2 नंबर आ गए थे। तीन नंबर में आया, 2 नंबर से NC से निकला, NO के 3 नंबर में आया, 3 नंबर से ये बार घूम कर गया 14 नंबर में, मेन कॉन्टेक्टर। फिर गया 4 नंबर से, मैंने टाइमर के A1 में ले लिया और A1 से एक लूप लगा कर मेन के A1 में दे दिया, और यहीं से एक छोटा सा लूप लगा कर हमने दे देते हैं इसमें, इस 14 नंबर NO बोलो नॉर्मली ओपन 13 नंबर, यहाँ से लूप उठा कर हमने A1 में दे दिया और ये यहाँ से हो जाएगा। अब समझोगे हम। देखो ये है हमारा टाइमर, यहाँ पे ये है, मैंने लिख रखा है D, टी है, ये S है, यहाँ से जाएगा बाहर ऐसे घूमता हुआ, ये आएगा स्टार के A1 में। अब आया है जो उठेगा 28 नंबर से, A1 में, डेल्टा के A1 में 28 नंबर लगेगा डेल्टा के A1 में, और 18 नंबर लगेगा स्टार के A1 में। ये हमेशा ध्यान रखो, ये 14 नंबर, ये 13 नंबर, ये 14 नंबर, ये 13 नंबर भूल जाओ, सब कुछ नहीं है। अगर हमें ओवरलोड लगानी पड़ेगी तो वो यहाँ लगानी पड़ेगी नीचे। यहाँ पर अगर हमने OLR लगा दी तो उसका 95 नंबर 96 नंबर जाएगा मेन में MCB में, और ये जाएगा तुम्हारा NC में के 1 में, NC के 1 में जाएगा। और कोई डाउट हो तो दोस्तों बताना मुझे, मैं कोशिश करूँगा सॉल्व करने की। मेरे फ़ोन का कैमरा थोड़ा सा दिक्कत करता है क्योंकि हल्का ही है। वीडियो अच्छी लगे दोस्तों बताना, भी बताना, अच्छी लगे तो भी बताना, ख़राब लगे फिर भी बताना। आपका अपना राकेश कुमार।